बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंफॉर्मेटिव राइट्स पर खुश आमदीद। खुश्क और बलगमी खांसी का फौरी इलाज। अदरक को कद्दूकस करके उसका रस शहद में मिलाकर पिएं। हल्दी और पिसी काली मिर्च कहवे में मिलाकर पीने से भी खांसी बहुत जल्दी जाती है। शहद को गुनगुने गर्म पानी में घोलकर पीने से भी बहुत अफाका होता है। खांसी जल्दी ठीक करने के लिए नमक के पानी के गरारे करें। गर्म पानी में लौंग डालकर भाप लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।